बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हैदर पेट्स वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप और आपके पेट्स होंगे बिल्कुल खैरियत से और मज़े में। जनाब एक तरफ से हैदर टोरंटो पेट्स मार्केट के बाहर जो संडे बर्ड्स मार्केट लगती है वहाँ पे, और आज कवर करेंगे जनाब यहाँ पे जो बर्ड्स की म्यूटेशंस आती हैं उनको, और देखेंगे कौन कौन से बर्ड्स जो हैं वो यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और साथ साथ आप मेरी बैक साइड पे आप देख सकते हैं कि कितनी अपग्रेडेशन हो चुकी है टोरंटो बर्ड्स मार्केट जो है उसकी, और उसमें कितनी मॉडिफिकेशन हो चुकी है। तो चलिए जनाब वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज कौन कौन सी म्यूटेशन के बर्ड्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं और उनकी क्या डिमांड की जा रही है। अहमद भाई मौजूद हैं और अहमद भाई हमेशा की तरह आज भी रंगारंग किस्म के बर्ड्स जो हैं वो लेके आए हुए हैं, तो इनसे मालूम कर लेते हैं जनाब मार्केट की सिचुएशन को भी, और पूछ लेते हैं कौन कौन सी वैरायटी इनके पास अवेलेबल है। अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। खैर वाफियत है? शुक्र है अल्लाह का। आज पोजीशन ठंडी लग रही है। आज सर्दी भी है और मार्केट भी सब ठंडी हुई हुई है। आज दोनों काम एक साथ हुए हैं। कस्टमर की क्या सिचुएशन है? कस्टमर की यही सर्दी है, अभी कस्टमर नहीं आ रहा। नहीं आ रहा। अच्छा, अभी आपने ये इसका खोला कवर किया हुआ था इन्होंने जनाब शॉपर के साथ, फ्रंट से भी और सारा इस तरह से, तो इसमें वीडियो बनाने के लिए इन्होंने ओपन किया है। तो जावा नज़र आ रही है। सिल्वर जावा का क्या रेट है? हैदर भाई रेट तो इसका मांगने का 1500 है, लेकिन फाइनल 1200 रुपये का जोड़ा मिल जाएगा। सारे ब्रीडर जोड़े, सारे ब्रीडर हैं। 1200 का फाइनल है? फाइनल है 1200। नर मादा कन्फर्म होगा? 100%। ठीक है, ऊपर आ जाते हैं यहाँ पे। इसमें मिक्स लव बर्ड है, इसमें आपको फिशर का पेयर मिल जाएगा, पार्पलो के पीस हैं, अल्बाइनो रेड आइज के पीस हैं, अल्बाइनो ब्लैक आइज के पेयर हैं। ठीक है, ठीक है, इसमें से कोई सा भी पेयर ले लें 1800 रुपये का पेयर मिल जाएगा। 1800 रुपये का पेयर मिल जाएगा। बड़ा ब्रीडर सारे रिंग बर्ड हैं सारे। ठीक हो गया। और ये वाला कॉकटेल का पीस नर है मादा है? ये मेल है, वाइट फेस का मेल है। ये आपको मेल मिल जाएगा फाइनल 1800 रुपये का। ठीक हो गया। ब्रीडर मेल है। इसके अलावा और परिंदे भी मिल जाएंगे? इसके अलावा और मिल जाएंगे बर्ड। ये मेरे पास अभी क्रिमिनो के ब्रीडर पेयर पड़े हैं। इसका पेस्टल का ब्रीडर पेयर पड़ा है, 100% ब्रीडर पेयर है। ठीक है। आपके परिंदे तो माशाल्लाह फिर भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं, हवा से बचाया हुआ आपने। जो कवर नहीं करके लाए हुए उनकी हालत उन्होंने खस्ता की हुई है परिंदों की। अदर भाई खाली बचाने से ही नहीं, माल भी खिलाना पड़ता है, इनको दवाइयाँ देनी पड़ती है, सेवा करने से ही मेवा मिलता है ना। बिल्कुल ऐसे ही। नंबर शेयर करें। 0310382405 कार्गो ऑल ओवर पाकिस्तान। कार्गो हो जाएगा जनाब। और माशाल्लाह खूबसूरत किस्म के बर्ड्स इनके पास अवेलेबल है। जिन दोस्तों को इनके पास मौजूद परिंदे पसंद आते हैं वो उनके साथ रब्ता कर सकते हैं। दोस्तों फयाज़ भाई भी आ जाए हैं मार्केट में विज़िट करने के लिए, और ये छोटी दो फटकियाँ हैं इनके पास, इनमें दो जोड़े लगा के सर्दी से भी बचाया हुआ है शॉपर में, और विज़िट भी करने हैं, देख रहे हैं मार्केट की सूरत हाल। काफ़ी दिनों के बाद आए हैं वैसे मार्केट में। अस्सलाम वालेकुम फयाज़। वालेकुम अस्सलाम हैदर भाई। क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं जी। आज घूम फिर रहे हैं मार्केट की सूरत हाल देख रहे वही मैंने कहा देखे हैं क्या हाल है बाजार का। हैं। तो लेके क्या है साथ? सर ऊपर लगा हुआ है अल्बाइनो रेड आई और क्रिमिनो का है जी पेड़। ठीक है। तो ये अंडों से मैं उठा के लाया हूँ, अंडे ना दूसरे पेड़ के नीचे रख। फोस्टर कर दिए? हाँ जी। अच्छा, तो चला कंफर्म। कन्फर्म हाँ जी पेड़। कितने तो ये दिए हुए इसने? इन्हें 4 दिए हुए थे, वो रख के आया हूँ मैं जी। 4 अंडे फोस्टर कर जी। कितने दिन हो गए अंडे दिए? यही हफ्ता को हो गया होगा। मतलब मजीद अंडे देने की चांस नहीं है? हाँ नहीं, ये है कि अब जहाँ जाएगा तो दोबारा। हाँ जी दोबारा तैयार हो ठीक है। जाएगा। और डिमांड क्या है? 3000 का पेड़ है जी। 3000 का जोड़ा ब्रीडर पेड़ है जी। ब्रीडर गारंटी के साथ। दूसरी दफ़ा के अंडे जो है मैं रख के आया हूँ नीचे, पोस्टर करके आया हूँ। अब जो जिसके पास जाएगा तीसरी दफ़ा उसके पास? हाँ जी तीसरी दफ़ा। 2 दफ़ा आपने पोस्टर कर जी। ठीक है। और ये वाला 1800 का जी। ये अल्बाइनो रेड आई है और अल्बाइनो सिपलेट का है जी। अल्बाइनो रेड है तो अल्बाइनो स्प्लिट का जी 1800 का पेड़ है। 1800 रुपये का। हाँ जी, ये भी बड़ा ब्रीडर पेड़ है जी। अच्छा, इसके अंडे उंडे नहीं फोस्टर किए? नहीं, इसको मैंने बॉक्स भी नहीं लगाया था जी, ये वैसे ही पड़ा था। बिल्कुल सही। और इसके अलावा और भी परिंदे वगैरह मिल जी, और सर अंडों बच्चों के साथ मिलेंगे जी। ठीक है। नंबर शेयर करें अपना। 0321 560 74 12 व्हाट्सअप इसी नंबर पे है जी। तो अगर किसी को चाहिए अंडे भी दिए हुए हैं, बच्चे भी हैं पेड़ों के साथ ही। बॉक्स चाहिए तो हाँ जी बॉक्स समेत दे देंगे जी, पिंजरों समेत दे देंगे जी। ठीक है। सिंगल पिंजरे लगे हुए हैं जी। अच्छा। हाँ जी, सिंगल के साथ भी दे देंगे जी। ये ज़बरदस्त हो गया कि सिंगल पेयर लगे हुए हैं, लगे हुए हैं। वो वैसे ही उठा कर लेके जाना चाहिए, वैसे भी लेके जा सकते हैं। हाँ जी, अंडे भी 4-4 5-5 अंडे दिए हुए हैं जी। 2-2 3-3 बच्चे अच्छी भी। ऑप्शन जो है ना वो कोई नहीं है कि अंडों बच्चों के समेत पिंजरे समेत आपको जोड़ा वैसे ही अपने घर में शिफ्ट करें और ब्रीडर जोड़े का मज़ा लें। ब्रीडिंग का सीज़न चल रहा है, अंडे बच्चे जो है उन्हीं का मज़ा आता है। जब बर्ड ब्रीड कर रहा हो तो अच्छा लगता है कि बंदे को जो है ना बच्चे जो है वो चिक्स आते हुए अच्छे लग रहे होते हैं। तो ये जनाब खूबसूरत से परिंदे इनके पास अवेलेबल हैं। जिन दोस्तों को पसंद आते हैं उनके साथ रब्ता कर सकते हैं। कार्गो अवेलेबल है।